अभी अभी रोसड़ा से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि समस्तीपुर से खगड़िया को जाने वाली जानकी एक्सप्रेस नया नगर ढाला के समीप ट्रेन और पोकलेन में हुआ जोरदार टक्कर, जिसमें ट्रेन का इंजन क्षतिग्रस्त हो चुका है और वहीं पोकलेन के परखच्चे उड़ गए हैं। ट्रेन के इंजन को भी नुकसान पहुंचा है। ट्रेन का नाम जानकी एक्सप्रेस बताया जा रहा है, जो समस्तीपुर जयनगर की ओर जा रही थी, लेकिन नया नगर के पास पुल संख्या 11 पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना में पोकलेन का ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया है। स्थानीय लोगों ने ड्राइवर को अस्पताल में भर्ती करवा दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, राज संवाद।